बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कुरैशी जी के चैनल ज़ाफ़रान कुरैशी के साथ। मैं आज आपको अपने तोतों की वीडियो दिखाऊंगा। ये मुझे बहुत पसंद है। ऑस्ट्रेलियन तोते रखे हुए हैं मैंने। ये इन्होंने बच्चे दिए हुए हैं। एक जोड़े ने 5 बच्चे दिए हुए हैं। बहुत प्यारे प्यारे कलर हैं इनके, ये देख सकते हैं आप। ये तकरीबन माह 1.5 माह के बहुत खूबसूरत कलर हैं ये, माशाल्लाह बहुत प्यारे लगते हैं मुझे। बड़ी शौक से मैंने पाले हुए हैं घर में। एक जोड़े ने 5 बच्चे दिए थे पर 2 फौत हो गए, उसके 3 रह गए। ये देखें, झूला भी मैंने लगाया हुआ है। बड़ा खुश होता हूँ मैं इनको देखकर, घर में रौनक लगी रहती है। कोशिश करता हूँ कि हर कलर इसमें डालूं। काफ़ी सारे कलर हो गए, मिक्स जोड़े बनाए हुए हैं। ये भी छोटे हैं, बच्चे हैं। इनको ट्रेनिंग दे रहा हूँ थोड़ा और घर में बच्चे भी बड़े खुश होते हैं देखकर। और मैं इनका दाना और पानी का जो ना बहुत ख्याल करता हूँ। इनका चेक करता रहता हूँ, कम तो नहीं हो गया। अपने खाने से ज़्यादा इनका ख्याल होता है मुझे। ये अभी बच्चे ये महीने 1.5 महीने के एक जोड़े के बच्चे हैं, मुख्तलिफ कलर में। ये ऑस्ट्रेलियन तोते हैं। सिर्फ एक जोड़ा लाया था मैं, उससे ये बढ़ते बढ़ते इतने हो गए। ये देखो, मैं इसको ट्रेनिंग दे रहा हूँ। आप मेरा चैनल जो ना जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लेना, ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप देख सकें। मुझे जाके साथ दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़।